the wonderful ceremony, the inaugural ceremony in the front lawn. And there'll be a little bit of delay, as you know, people are sitting there. So we will be starting our session very soon. The session here, the first session in the Mughal tent, is Mahasamar, writing the epic. The session, in the session we'll have Narendra Kohli in conversation with Yatindra Mishra. And the session is presented by Dainik Bhaskar. We are just waiting for the authors. So once they are in, we will be starting everything in time. And it's lovely to have all of you here in the Mughal tent at the 12th edition of Z Jaipur Literature Festival. Before we start the session, certain formalities and certain informations which we would like to share with all of you here. As you know, during the session, you are supposed to keep your mobile phones off or on silent. I know we can't do without the mobile phones, so your mobile phones on silent. If you need to take an urgent call, you can step on the side and take the call. And now it's just the beginning of the festival, so it's okay. You can take two chairs, two seats, but when it's full, then we don't reserve any seat, no bags on the seat, just you on the chair and next chair for the other persons. No flash photography. Take your pictures. I know you want to take your memories home, but no flash photography. And another thing, we keep this venue very, very clean. So if you come in with a cup of tea, finish your tea, but take the cup with you. Otherwise, there are dustbins over there. You can dispose of your garbage in the dustbins, and that'll be cleared off at later stage. And then don't forget to tweet. We have the handles, hashtag ZJLF2019 or tag at ZJLF. I'm just watching while I'm sort of sharing all this information with you. Yeah, I think our writers are here. So I'll just go connect with them and I'll be back with them to start with our first session, Mahasamar, writing the epic with Narendra Kohli in conversation with Yatindra Mishra. And this session is presented by Dainik Bhaskar. Rajasthan ka sabse bada akhbar, Dainik Bhaskar, ek smart soch. Dainik Bhaskar, Rajasthan ka. Dainik Bhaskar, Rajasthan ka sabse bada akhbar, Dainik Bhaskar, ek smart soch. Dainik Bhaskar, Rajasthan ka sabse bada akhbar, Dainik Bhaskar, ek smart soch. Dainik Bhaskar, Rajasthan ka sabse bada akhbar, Dainik Bhaskar, ek smart soch. Dainik Bhaskar, Rajasthan ka sabse bada. So let's welcome Narendra Kohli in conversation with Yatindra Mishra. A big round of applause for Narendra Kohli and Yatindra Mishra for the session, Mahasamar, writing the epic. So 45 minutes of the session and 15 minutes for the question answers and just the questions.
जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के इस मंच पर आदरणीय श्री नरेंद्र कोहली जी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, प्रणाम करता हूँ उनको कि उन्हीं की परंपरा में कि एक सीनियर ऑथर जो पिछले 60 वर्षों से सक्रिय है अपने रचनात्मक लेखन में, एक नया कवि लेखक उनसे बातचीत के लिए मौजूद है। सर आपको बहुत प्रणाम, और सीधे सवाल शुरू करते हैं क्योंकि टाइमर हमारा शुरू हो गया है 45 मिनट के लिए। आप सभी लोग जानते हैं या मुगल टेंट में जो लोग मौजूद हैं, नरेंद्र कोहली जी का पूरा जो एक सरमाया है लेखन का, पौराणिक लेखन का, व्यंग लेखन का, और जो एक बिल्कुल समकालीन अर्थों में इन्होंने मिथकीय लेखन को, इतिहास को, संस्कृति को पुनर्भाषित किया है, पुनर्लेखित किया है। मैं आपसे सर ये सीधे सवाल करना चाहता हूँ, इस देश की संस्कृति जो है वो दो बड़े ग्रंथों पे टिकी है, रामायण और महाभारत, और जितनी भी कलाएं उससे उपजी हैं, जितना कुछ भी हमारे यहाँ प्रदर्शनकारी कलाओं से लेकर लेखन में होता रहा है, उसमें कहीं ना कहीं महाभारत और रामायण की छाप है, और आपका विपुल लेखन है इन दोनों ग्रंथों पर। ये निर्णय सायास था, आपने तय किया था कि मुझे इस तरह का काम करना है, इतिहास को इस तरीके से लिखना है और महाभारत की प्रतिस्थापना अपने औपन्यासिक धर्म से इस तरह करनी है, इस पर कुछ रोशनी डालें। प्रायः लोग साउंड बढ़ा दें, मान लेते हैं, मुझसे पूछ भी लेते हैं कि क्या आपने ये पुस्तकें इसलिए लिखी क्योंकि आप जानते थे कि बहुत बिकेंगी, आपने क्यों चुना, मतलब कुल मिलाकर के इनके सारे प्रश्न को मैं एक वाक्य में रखूं तो प्रश्न ये है कि आपने ये विषय क्यों चुना। मेरा उत्तर, यदि आप इसको बहुत अतिशयोक्ति न माने, तो वो ये है कि मैंने नहीं चुना, इन्होंने मुझे चुना। इन्होंने रामायण महाभारत की बात की, तीसरी जो श्रृंखला मेरी है वो तोड़ो करा तोड़ो स्वामी विवेकानंद पर, वो भी उसी क्रम में है, और तीनों में जो समान चीज़ है वो है अधर्म पर धर्म की जय। अब मेरा तादात्म्य उनसे हुआ या उनका तादात्म्य मुझसे हुआ, मेरे स्वभाव में वो था, क्योंकि जब जिस समय राम कथा लिखनी शुरू की उस समय बाबा नागार्जुन मेरे घर आया करते थे, तो उन्होंने वो मुझसे कहते थे कि देखो नरेंद्र, 200 पृष्ठ से अधिक कोई प्रकाशक नहीं छापता और 250 पृष्ठ से अधिक कोई पाठक नहीं पढ़ता, तो सोच समझ के लिखना। उनके अपने उपन्यास छोटे ही हैं, उनका अनुभव वही था, गलत नहीं कह रहे थे, पर जिस समय मैंने इसकी योजना बनाई कि मैं इसको लिखूं तो कैसे लिखूं, पहला तो हुआ 250 पृष्ठ का दीक्षा विज्ञा छोटे प्रकाशक से, दूसरा 250 पृष्ठ का, तीसरा 500 का हो गया। तो मैंने उससे कहा कि भैया ये तो 500 पृष्ठ जा रहा है, तो मेरे प्रकाशक ने उत्तर दिया, मैंने कुछ कहा आपसे, अरे लिखो ना। और कुल मिला के फिर वो 1800 पृष्ठों का उपन्यास बना, जिससे मेरा साहस बढ़ा, और महासमर जब लिखने लगा तो 8 खंड हुए, 4000 पृष्ठ हुए। और मेरा ये कहना है कि नागार्जुन गलत नहीं कह रहे थे, लेकिन मेरा अपना अनुभव है, 1975 में दीक्षा छपी थी, आज 2019 है, आज तक 3-3 प्रकाशकों से 4-4 संस्करणों के रूप में वो पुस्तक बिकती है। पढ़ते हैं तो बिकती है ना, अगर कोई पढ़ेगा नहीं तो मेरा प्रकाशक क्यों कहेगा कि अगली पुस्तक मुझको दो, क्यों कहेगा कि ये तुम्हारी रॉयल्टी बनी है ले लो, वो तो यही कहेगा पढ़ी है उठा के ले जा। तो इसका मतलब ये है कि लोग जो जिस निष्कर्ष पर मैं पहुंचा हूं कि पाठकों की कमी नहीं है और पाठक पढ़ता वही है जिससे उसकी तृप्ति होती है। सर बहुत सुंदर आपने उसकी व्याख्या की कि आपका लेखन किस तरीके से नागार्जुन बाबा ने कहा और किस तरह से आपने उसको तोड़ा और उसके पन्नों के उसमें नहीं फंसे। मैं फिर से लौटता हूँ कि ये सायास था चुनाव। मेरा विचार है कि मैंने कह दिया कि
उन्होंने मुझे चुना है तो सायास कहाँ से हुआ भाई, यानी मुझसे कहलवा के रहोगे? मेरा काम है कि मैं कहलाऊं आपको जी, और आपको बीच बीच में परेशान करता रहूं, और मैंने ऑथर्स लाउंज में बैठ के माफ़ी भी मांग ली कि कोई गुस्ताखी करूं तो कान आप वहां चल के उमेठिएगा मेरे। सर मैं ये पूछना चाहता हूं कि पौराणिक लेखन जो है, जो मिथकीय चरित्रों पर लेखन है और जो उस तरह का सांस्कृतिक लेखन है, हिंदी में खासकर कहानियों और उपन्यासों में उसकी बहुत कमी रही है। रांगे राघव जी ने अपने ढंग से पुनर्लेखित किया पुरानी वो यूनानी कहानियों को, भारतीय कहानियों को, और हमारे यहाँ अमृताल नागर, आचार्य चतुर्सेन शास्त्री, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इन सब ने लेखन किया और अपने ढंग से उसको व्याख्यायित किया। क्या आप उस परंपरा में अपने को देखते हैं और उस परंपरा में अपने को कहाँ पाते हैं? चतुर्सेन शास्त्री की परंपरा में मैं नहीं हूँ। उन्होंने वयम रक्षामा रावण को नायक बना करके लिखना चाहा था जो वो बना नहीं पाए, और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन मुझे चतुर्सेन शास्त्री पर नहीं बोलना है, ना उनकी प्रशंसा करनी है ना उनकी निंदा करनी है। लेकिन हजारी प्रसाद द्विवेदी और अमृतलाल नागर, ये दोनों मुझे एक तरह से अपने गुरु के समान लगते हैं। मैंने उनको पढ़ के लिखा है ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं भी लिखता रहा, वो भी लिखते रहे। नागर जी से तो कई बार चर्चा हुई, हजारी प्रसाद द्विवेदी के पत्र आए, और मैं ये देखता रहा कि हम समानांतर, कुछ ना कुछ हम में समानांतर है, जो कुछ वो सोचते हैं कुछ वैसा ही मैं भी सोचता हूँ, कुछ मैं जो लिखता हूँ। नागर जी ने कहा कि देखो वानर शब्द है, एक उदाहरण दे रहा हूँ, एक है नर, एक है किन्नर, एक है वानर, विचार करना, ये नहीं कि उसको बंदर मान लो। और इस तरह की कई चीज़ें उन्होंने मुझको कहीं, और यहाँ तक जब उन्होंने कहा अंत में कि नरेंद्र ये तो मुझे लिखना था। बहुत सुंदर बात है। आपका लेखन अपने गुरु के प्रति प्रणति जैसा है, हजारी प्रसाद द्विवेदी के प्रति आप ऐसा महसूस करते हैं, ऐसा कौन सा ग्रंथ है? नरेंद्र जी भावुक हो रहे हैं सर, ये बताने के लिए पर्याप्त है कि एक संवेदनशील मन, एक कथाकार किस तरह से अपने गुरु को, अपनी पूर्वज परंपरा को देखता है। कौन सा ऐसा लेखन हजारी प्रसाद द्विवेदी का है जिसे आप फिर से लिखना चाहेंगे या जिस परंपरा में आपको जोड़ना चाहेंगे? मैं अपने आप को इस योग्य तो नहीं मानता कि मैं उसमें जोड़ूं और उसको कुछ संशोधन करूं, लेकिन जो प्रिय है अनामदास का पोथा, यानी मुझे लगता है कि एक उपनिषद को उपन्यास बनाना ये बहुत बड़ा काम है, और अगर ये कुछ इन्होंने कहा जो मैं समझा, कभी हिंदी में उतना वो था नहीं, हिंदी में जो लिखा गया मैं ये मानता हूँ उसका सम्मान नहीं किया गया। मराठी में, गुजराती में, दूसरी भाषाओं में, अब अंग्रेजी में जो आया तो परंपरा है पूरी धड़ल्ले से आया और लोगों ने कहा कि बहुत अच्छा है। हिंदी में उन लोगों की जिसको कहते हैं आलोचनात्मक जागीर थी, जो इसको दरकिनार करना चाहते थे, जो इसका विरोध करना चाहते थे, जो इसको नष्ट करना चाहते थे, वो सिर्फ इसलिए नरेंद्र कोहली को लेखक नहीं मानेंगे क्योंकि वो पौराणिक लिखता है, तो उसको वो लेखक ही नहीं मानेंगे। इसलिए अब जब अंग्रेज़ी में भी आने लगा और लोग पूछते हैं कि भाई और लोग लिख नहीं रहे, मैंने कहा बहुत लिख रहे हैं, लाइन लगी हुई है, ऐसी तो बात नहीं है, छोटी बड़ी, अब कौन कहाँ तक पहुँचेगा ये कहना तो मुश्किल है, लेकिन अब लोगों में उसकी स्वीकार्यता बढ़ रही। आपने बहुत अच्छी बात रेखांकित की, और ख़ास करके हिंदी से इतर अगर हम चलें, मराठी में दुर्गा भागवत ने व्यास पर्व लिखा, कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी जी ने पूरी एक परंपरा है महाभारत पे उनके छोटे छोटे उपन्यासों की, और प्रतिभा राय उड़िया में काम कर रही हैं। अंग्रेज़ी में अब एक पूरी एक वो आ रही है। मैंने बहुत सारे आपके इंटरव्यूज़ यूट्यूब पे देखे हैं और तमाम मौक़ों पर आपका एक प्रत्याख्यान सुना है अपने लेखन को लेकर के। आपको क्या ये नहीं लगता, क्योंकि आप खुद उसमें एक अलग तरीके से हस्तक्षेप करते हैं,
ये कौन तय करता है कि आलोचक ये सिद्ध करें कि अमुक लेखक है और अमुक रचनाकार नहीं है, क्योंकि अंततो गत्वा तो लिखा हुआ ही बचता है और उसके पाठक बचते हैं। कोई तय नहीं करता और आलोचक ये तय कर नहीं पाए। पत्रकार मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि आप मेन स्ट्रीम में नहीं हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि जो लोग मेन स्ट्रीम में हैं किसकी कितनी पुस्तकें बिकती हैं, किसी की 200 पुस्तकें भी बिक जाएं तो बहुत हैं, और वो ये नारा लगाते हैं कि हिंदी में पाठक नहीं है। मैंने कहा मेरे पास पाठक है, मेरे पास प्रकाशक है, हजारों मतलब पाठकों की संख्या क्या बताऊं मैं, कि जहां जाओ वहां अगर आप घिर जाओ और ये हो कि भाई हमने आपको पढ़ाया, हम आपको पसंद करते हैं, या आजकल तो ऑटोग्राफ और सेल्फी यही बहुत चलती है, तो और हर पाठ प्रकाशक जो संपर्क में आता है वो कहता है कि अगली किताब हमको दीजिए, तो मैं कैसे मान लूँ कि मैं मेन स्ट्रीम में नहीं हूँ। वो पूछते हैं आप जीवित कैसे रहे इतने वर्ष जब आपकी इतनी उपेक्षा होती रही, साहित्य अकादमी ने अभी तक मेरी तरफ रुख नहीं किया। मुझे उसकी चिंता नहीं है, मैं उनकी उन्होंने मेरी तरफ पीठ की है, मैं उनकी तरफ पीठ करके बैठा हूँ। भाई लेखक को सबसे अधिक जो उसके मन में उत्साह होता है या साहस होता है या जो भी आप कहना चाहें, जो आनंद है वो लिखने का है। आलोचकों की आलोचना अगर कोई कहे भी कि उसने वो लिखा है, उसने आपकी निंदा की है, उसने आपकी प्रशंसा की है, बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं करता मुझे, और मुझे लगता है किसी लेखक को नहीं करना चाहिए। लेखक को अपने ऊपर विश्वास होना चाहिए। तो ये तय वो नहीं कर पाए, कोशिश करते रहे 40 वर्ष, नहीं कर पाए। 60 वर्ष हो गए मुझे छपते हुए, 100 से ऊपर किताबें आ गई और 150 से ज़्यादा शोध ग्रंथ लिखे गए। मैं कैसे मान लूँ कि भाई स्वीकार्य नहीं है। मुझे लगता है कि आपने बहुत सुंदरता से इस बात का जवाब दे दिया है कि वो जो अस्वीकार्यता है वो किस कारण है दरअसल, क्यों इतना आपको पढ़ा गया, क्यों आपकी किताबें लगातार आईं और आपकी एक पाठक समुदाय में वृद्धि होती रही। ये कुछ कुछ वैसे ही है, मैं क्षमा चाहते हुए कहूँगा, जैसे सिनेमा में या संगीत में ये कहा जाता है कि साहब ये पॉपुलर है। पॉपुलर नहीं है, वो बहुत ज़्यादा सदाबहार है, वो हमेशा से मौजूद रहा है और उसको आपने एक तरीके से उसका पुनर्वास किया भाषा में। मैं एक थोड़ा आपके लेखन से संबंधित ये सवाल करना चाहूँगा, खास करके महाभारत के संदर्भ में, कि जो पौराणिकता है, जो मैथोलॉजी है, उसकी जो ऑथेंटिसिटी है, उसका जो एक प्रामाणिक होना है, उस पर आपके क्या विचार हैं? ये कैसे तय करता है एक लेखक तमाम ग्रंथों को पढ़ते हुए कि ये मेरे काम का है और ये मेरे काम का नहीं है, या ये छेपक है, या ये इस तरह की चीज़ है जिस पर हम एक लिबर्टी ले सकते हैं, आधा हकीकत आधा फसाने जैसी बात कर सकते हैं, और कहाँ ये है कि हम यहाँ कुछ नहीं कर सकते, यहाँ हमको बिल्कुल जस का तस परोसना है। देखिए महाभारत तो एक ऐसा ग्रंथ है जो ग्रंथों का समूह है, उसमें नल दमयंती पूरी पुस्तक है, सावित्री सत्यवान पूरी पुस्तक है, विदुर नीति है, भगवत गीता है और बहुत कुछ है। इसलिए उसमें तो मैंने तय किया कि मैं पांडव कथा लिखूंगा, केवल पांडव कथा, उसके इतर जो कुछ है, क्योंकि पाठक उससे बहक जाता है और मूल कथा भूल जाता है और पढ़ना छोड़ देता है, इसलिए वो पांडव कथा, इतना तो मैंने तय किया। बाकी बहुत सारी चीज़ें जो सृजनात्मक प्रक्रिया है उसको आप देखें कि मैं ये कहता हूँ कि भगवान ने मेरी बुद्धि कुछ ऐसी बनाई है कि मैं अखबार पढ़ता हूँ तो मुझे उसमें रामायण महाभारत दिखाई देती है, मैं रामायण महाभारत पढ़ता हूँ तो मुझे उसमें आज का अखबार दिखाई देता है। मुझे कहीं कोई अंतर नहीं लगता, मुझे लगता है कि न प्रकृति के नियम बदलते हैं न मनुष्य का स्वभाव बदलता है। हजारों साल हो गए वही का वही काम क्रोध लोभ मोह को लेकर के हम चल रहे हैं और उसी के विरुद्ध लड़ रहे हैं। इसलिए चूंकि कोई भेद नहीं है, अगर आज एक मिसेस शर्मा, पुरानी बात है दिल्ली की, ये बस में अकेली रह गई और उसको अपमानित
करने का प्रयत्न किया गया और वो अपने सम्मान बचाने के लिए चलती बस से कूद के मर गई, तो ये प्रश्न अहल्या के समय से है कि कौन दूषित है और कौन दोषी है, कौन रक्षा करेगा, इसमें कहीं कोई अंतर है? मुझे लगता है कि एक ही चीज़ है। अगर 1971 में बांग्लादेश के युद्ध में ये सूचना मिलती है कि अमेरिका और पाकिस्तान से ये सूचियां बन के आती हैं कि इन बुद्धिजीवियों को मार डाला जाए ताकि उन पिछड़े हुए लोगों को बौद्धिक नेतृत्व ना मिले, तो तत्काल मेरा मन कहता है कि ऋषि क्या कर रहा था? ऋषि कौन था? बुद्धिजीवी? वो पिछड़े हुए दलित दमित लोगों को पढ़ा करके सिखा करके बता करके उनको आर्य बनाने, उनसे पढ़ा लिखा सभ्य बनाने का प्रयत्न कर रहा था। तो बात तो क्यों राक्षस उन्हीं का मांस खाते थे? इसीलिए ताकि वो पिछड़े हुए लोगों को बौद्धिक नेतृत्व ना दें। तो तब से आज तक में कहीं कोई अंतर आया? मुझे तो नहीं दिखाई देता। अगर कुछ लोग ये मान बैठे हैं कि वो तो किसी और लोक की किसी और समय की कथाएं हैं, आज से उनका कोई संबंध नहीं है, तो उनकी बुद्धि पर मैं तरस खा सकता हूँ, क्योंकि उनको समझ में ही नहीं आ रहा है कि चीज़ तो वही है, सिर्फ कपड़े बदले हैं, भीतर से तो वही का वही है। इसलिए दोनों में मुझे लगता है कि ये चुनने की बात क्या होती है कि जैसे आज की कथा आप अपने चारों तरफ सब कुछ देखते हैं और आपका जो सृजनात्मक मन है वो उसमें से कुछ बुन लेता है, वही चीज़ इन ग्रंथों के साथ भी होती है कि ये मेरे साथ जुड़ रहा है, ये मेरा है। और सही बात तो ये है कि ये जो मंथन होता है उसका लेखक को तो पता भी नहीं होता कि अंदर से क्या मंथन हो रहा है और लिखते हुए क्या निकल कर आएगा। सोच के बैठते हैं कि ये 5 पृष्ठ लिखेंगे, उठते हैं तो 25 पृष्ठ लिखे गए, या सोच के बैठे कि 25 लिखेंगे, 2 लिख करके फाड़ दिए। तो ये जो क्रिएटिविटी है, ये सृजनात्मकता है, वो आपके हाथ में नहीं है, वो आपके भीतर से स्वतः निकलती है और आपसे लिखवाती है। और लिखने के बाद कभी कभी तो आज अगर मैं पढ़ूं, आज आप मुझको कहें महासभा दोबारा लिखो तो लिख दूंगा, नहीं लिखा जाएगा। इसलिए आश्चर्य भी होता है कि अच्छा उस समय ये कैसे हो गया। इस प्रक्रिया को कोई परिभाषित करे तो करे, मैं तो नहीं कर सकता। बहुत ही खूबसूरत सर। महाभारत के एक रूपक का सहारा लेकर एक सवाल है आपको घेरने का प्रश्न है। जब स्वर्गारोहण हो रहा है और पांडवों के साथ द्रौपदी जा रही हैं, तो सबसे पहले द्रौपदी गिरती हैं और ये कहा जाता है कि द्रौपदी के मन में, कृष्ण बताते हैं कि द्रौपदी के मन में सबसे अधिक प्रेम अर्जुन के लिए था, बाकी 4 के लिए नहीं था, और इसी पाप के शमन के अर्थ में सबसे पहले वो उसका मतलब पराभव होता है द्रौपदी का। मैं क्षमा चाहते हुए पूछना चाहूँगा कि महासमर लिखते हुए किस चरित्र के मोह में आप फंसे, कि अगर आप स्वर्गारोहण करेंगे तो किस चरित्र के नाम पे आप स्वर्ग से निष्कासित किए जाएंगे? धन्यवाद। क्या पहले मुझे स्वर्ग पहुंचाएंगे? निष्कासित तो तभी करेंगे। आपके पाठकों के स्वर्ग से भी उसकी बात कर सकते हैं। देखिए, जहां तक महासमर है, आपने पढ़ा है, आपको मालूम है कि मैंने उसको कहाँ समाप्त कर दिया है। स्वर्गारोहण उसका अंग नहीं है, लेकिन स्वर्गारोहण के विषय में ये जो प्रश्न है, और बहुत सारे लोग इसमें बहुत तरह की उसकी व्याख्याएं करते हैं, मैं उनको एक परामर्श देता हूँ कि महाभारत को ध्यान से पढ़ो, मूल ग्रंथ को ध्यान से पढ़ो। उसमें ये है कि वो स्वर्गारोहण कर रहे हैं, यानी एक तरह से समाधिस्थ हैं, समाधि की स्थिति में उच्च स्थिति को प्राप्त हो रहे हैं। तो द्रौपदी का स्खलन सबसे पहले होता है, जमीन पर गिर नहीं जाती। अगर पहाड़ पर गिर गई होती, भीम ने उठा के कंधे पर बैठाया होता और ले गया होता, फिर वो अपने बड़े भाई से नहीं कहता कि भैया द्रौपदी गिर गई है। वो वस्तुतः समाधि से स्खलन है, योग से स्खलन है, योगस्थ होकर के चल रहे हैं, उससे स्खलन है। और अगर उसका उत्तर एक ही है कि वो कृष्ण अर्जुन के प्रति
उसके मन में मोह अधिक था, तो योगस्थ के व्यक्ति के मन में यदि किसी का मोह जागता है तो वो स्खलित हो गई होगा। तो मैं समझता हूँ कि उसको उसके ठीक परिप्रेक्ष्य में देखना चाहिए कि किस अर्थ में वो गिरना शब्द उसके लिए उचित शब्द नहीं है। वहाँ है कि योग की स्थिति से, योगस्थ स्थिति से स्खलित हुए, उससे वो हट गई, नीचे आ गई। और अर्जुन से उसको प्रेम तो था ही। आपको किस नायक या नायिका से प्रेम था? मेरी नायिका तो नीचे बैठी है। और इसके अतिरिक्त किसी और से अगर था तो बताऊंगा थोड़े। बहुत ठीक। आपका लेखन जब आरंभ हुआ तो वो व्यंग्य यात्रा थी, व्यंग्य से शुरू हुआ, और ये सभी जानते हैं कि किस तरीके से आपके जुड़वा बच्चे थे, और जब आप एम्स से निकले हैं एक बेटा नहीं रहा, और उस दुर्दशा और उस समय जो आपकी पीड़ा थी वो एक सामाजिक व्यंग और ख़ास करके व्यवस्था पर चोट के अर्थ में आई। व्यंग को अक्सर हल्के रूप में इस बात के संदर्भ में भी लिया जाता है कि कुछ चुटीला, कुछ हंसाने के लिए, लेकिन आपने हमेशा जा करके सिस्टम पर प्रहार किया। उस पर कुछ बात चाहूँगा कि आप उस पर प्रकाश डालें, और किस तरीके से फिर वो 5 एपिसोड उपन्यास में अस्पताल के केंद्र में उभरा। उसमें और बाकी 4 बड़े सुंदर अध्याय हैं जिसमें एक नौकरों वाला घर के, हाउस होल्ड नौकरों वाली समस्या तो आज भी लोगों को होती है, और जिस तरीके से आपने उसका पूरा एक वृतांत रचा है, तो मैं चाहूँगा कि उस अपनी पीड़ा की झलक को कैसे आपने एक बड़ी दृष्टि दी। देखिए, व्यंग्य को लेकर के 2 विचार हैं। एक वो है कि अगर आपके भीतर वक्रता है, मुझमें, मैं ये मानता हूँ जो मैंने पाया अपने विषय में कि कथा से मोह है मुझे, मुझे चरित्र अच्छे लगते हैं, घटनाएं अच्छी लगती हैं, तो मैं कथाकार बना, कहानियाँ भी लिखी हूँ, उपन्यास भी लिखे, लेकिन मेरे भीतर वक्रता भी है, कटाक्ष भी है। और कई बार ये होता है ना कि एक व्यक्ति पूछता है, हमारे पड़ोसी रामकृष्ण गोयल थे बेचारे, अब नहीं रहे, बस स्टॉप पे मैं खड़ा हूँ, तो कहते हैं कि अमेरिका से आ गए? तो मैंने कहा कि नहीं, वहीं के बस स्टॉप पे खड़ा हूँ, सिएटल में हूँ। तो बोले, यार सीधी बात नहीं कर सकते तुम। तो मैंने कहा, तुम सीधा प्रश्न पूछो ना, जब मैं यहाँ खड़ा हूँ तो ये कहना कि अमेरिका से आ गए, इसका अर्थ क्या हुआ भाई? तो ये वक्रता जो है मेरी प्रकृति का एक अंग है, जो कई लोगों को बहुत पीड़ित भी करती है, और मुझे अफसोस नहीं है उसका, क्योंकि ये कह रहे हैं मैं टेढ़े मेढ़े ढंग से आपको पकड़ूंगा, अरे ये मुझे क्या पकड़ेंगे, मैं तो वैसे ही बड़ा वक्र हूँ। तो उसमें एक तो वक्रता है जो कटाक्ष करती है, और कटाक्ष इसलिए करती है कि आपको चोट लगी, चोट लगेगी तो ही तो आप सुधरेंगे। लोग कहते हैं आपने आहत कर दिया, मैंने कहा इसीलिए कहा है। अब आपको 10-20 बातें सुना के मंच से फिर कहा जाए मैं उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, मैं मूर्ख हूँ क्या? अगर क्षमा ही मांगनी होती तो क्यों कहता वो सब कुछ? इसलिए ये जो वक्रता है वो कभी तो सहज भाव से और कभी पीड़ा के माध्यम से वो निकलती है। जब आपको दिखाई देता है कहीं अन्याय है, अत्याचार है, कष्ट है, पीड़ा है, तो गाली देने का मन होता है, तो साहित्य में गालियां नहीं दी जा सकती, साहित्य में व्यंग्य किया जा सकता है। अपनी बात भी कह जाओ और पकड़ में भी ना आओ, यही कला है। तो वो वक्रता, कभी कभी वो पीड़ा आपको करुणा के अंत तक ले जाती है। इसलिए ये भी कहा गया कि व्यंग्य जो है वो करुणा से उत्पन्न होता है। तो करुणा कहाँ है? वहीं है जहाँ पीड़ा है। अगर किसी का कष्ट देख करके आपके मन में करुणा जागती है, क्रौंच को मारा व्याध ने, वाल्मीकि के मन में करुणा उपजी, पीड़ा हुई तो करुणा उपजी ना, और उन्होंने शाप दिया, हम भी व्यंग्य के रूप में एक तरह से शाप देते हैं। बहुत खूबसूरत। आपने हमेशा ये कहा है कि मेरा 2 मन है, एक मन है जो व्यंग्यकार है, तो वो हमेशा मुझे समझाता रहता है कि कहाँ तुम
ये पुराण और धार्मिक ग्रंथों में उलझे पड़े हो, खोदते रहते हो इनके कहानियाँ, और जब एक मन है जो इस तरह के लेखन में समाहित है तो वो मुझे हमेशा ये समझाता रहता है कि ये सब क्या हल्का फुल्का काम करते रहते हो और इसी दुविधा में आप जूझते रहते हैं। एक वरिष्ठ रचनाकार के रूप में कि जो आपकी एक पूरी एक आधी शताब्दी की यात्रा है लेखन की, आपको ये दुविधा आती है कि व्यंग में जाऊं या व्यंग में रहते हुए पौराणिक लेखन करूं, पौराणिक लेखन करते हुए व्यंग करूं, तो ये अगर आपको होता है तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे लोग यहाँ बैठे होंगे जो नवोदित रचनाकार हैं या लिख रहे हैं या अपनी कलम साध रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे कि कैसे उस मन को साधा जाए जो दूसरे मन की प्रतिछाया से दूर रहे और अपना काम कर पाए। वस्तुतः ये कथा इन्होंने दूसरे ढंग से सुनाई है। ये कथा ये है, जो मैंने कहा वो ये है कि मेरा एक पाठक कहता है कि इतने अच्छे व्यंग्य लिखते हो, कहाँ इन कथा कहानियों में उलझे हुए हो। दूसरा पाठक वो है जो कहता महासमर लिख करके ये कूड़ा क्या कुरेद रहे हो, व्यंग्य लिख रहे हो। तो उन दोनों को मैंने समय के साथ साथ अपने आप को साधा। पहले तो बुरा लगता था जब कोई ये कहे आपसे कि आप बहुत महान हैं, आप बहुत बड़े लेखक हैं, आपका मैं फ़ैन हूँ, तो क्या कूड़ा लिख रहे हो। अरे जो मेरा फ़ैन है वो उसको कूड़ा दिखाई देता है। तो मैंने अपने आप को साधा कि बुरा नहीं मानना इन बातों का, बच्चा है। उनको मैं ये कहता हूँ कि भैया तुमको मेरा व्यंग्य पसंद है, तुम वही पढ़ो, मत पढ़ो महासमर, तुम्हारे लिए नहीं है। और जिसको अभ्युदय और महासमर और तोड़ो करा तोड़ो अच्छे लगते हैं उनको मैं कहता हूँ तुम व्यंग्य मत पढ़ो, तुम्हारे भीतर नहीं है वो, मुझे क्यों गाली दे रहे हो। मेरे मन में कोई द्वंद्व नहीं है। मैं ये मानता हूँ, नए लेखकों के से कहता हूँ कि पहले जब लिखने बैठो तो अपने मन को पहले कुरेद लो कि तुम किस विधा के योग्य हो। जैसे मैंने गद्य की हर विधा में लिखा है पर कविता को नहीं छुआ, या कविता ने मुझे नहीं छुआ। कविता लड़की का नाम नहीं है, विधा का नाम है, क्योंकि मेरी समझ में आ गया कि मुझ में कवित्व नहीं है। जब मुझ में कवित्व नहीं है तो मैं क्यों वो लिखूं, मैं वो लिखूं जो मैं लिख सकता हूं, जो मेरे भीतर है। अब ये दूसरी बात है कि हिंदी के 80% कवियों को ये मालूम नहीं है, ये खैर जो बात मैं कह रहा था कि पहले अपने भीतर देखो कि तुम किसके योग्य हो, किस विधा से तादाद में होता है, फिर हम देखते हैं कि जो सामग्री मेरे पास है वो सामग्री किस विधा के योग्य है। मैंने एक उपन्यास लिखा जब रामकथा लिख रहा था, उस समय इमरजेंसी चल रही थी अपने देश में, उसमें मैंने एक उपन्यास और शंभू की हत्या लिखा। शंभू की हत्या राजपाल एंड संस को दिया, उनके संपादक ने उसको पसंद किया, रखा, लेकिन छापने पे नहीं आया, छापता ही नहीं था। मैंने उससे पूछा भाई बात क्या है, कहता देखिए ये बहुत अच्छी रचना है, मुझे पसंद है, लेकिन इसमें कहीं कहीं कुछ कमी है जो मैं पकड़ में नहीं आ रही। मैंने कहा तेरी पकड़ में नहीं आई ना, मेरी पकड़ में आ गई। उसमें कथा है ही नहीं, प्रवाह नहीं है, संवाद है केवल, और संवाद है व्यंग्यात्मक, तो वो व्यंग्य नाटक बन सकता है। बोले बस यही बात मेरी पकड़ में नहीं आ रही थी। तो विधा उस सामग्री के भी अनुसार होती है और विधा रचनाकार के भी अनुसार होती है। तो जो मुझ में है मैं वो लिखूंगा, जो नहीं है वो नहीं लिखूंगा। बहुत ठीक कहा आपने। एक राजनीतिक प्रश्न है थोड़ा सा, आपका लेखन खुद आपने स्वीकारा है कि ये किसी विचारधारा को आश्रित नहीं है, पंथ निरपेक्ष है, खास करके जब आप पौराणिक आख्यान रचते हैं। आपके ऊपर ये इल्ज़ाम भी लगते रहे कि ये तो सब धार्मिक लेखन है और इस तरह से आपको वर्षों तक लांछित किया गया, वामपंथी नहीं है, कम्युनिस्ट नहीं है, दक्षिणपंथी भी नहीं है।
अगर ये एक तरीके का एक हाइपोथेटिकल एक परिकल्पना पर आधारित सवाल है, अगर आप कम्युनिस्ट होते, अगर आप वामपंथी बुद्धिजीवी होते या आप दक्षिणपंथी होते, तो क्या महासमर का रंग, अभ्युदय का रंग, कारा तोड़ो कारा का रंग, अभिज्ञान का रंग कुछ उलट होता? मैं ये कहता हूँ कि अगर मैं होता और करता, ये तो इन्होंने कहा कि हाइपोथेटिकल है। मैं कहता हूँ जरा ध्यान से रामकथा को पढ़िए तो आपका कम्युनिज्म झड़ जाएगा। राम से ज्यादा जनवादी कौन था? 14 वर्ष वनों में उन लोगों को जिनको आप वानर भालू समझते रहे, इतने पिछड़े हुए, जो वृक्षों की शाखाओं पर रहते हैं, कोठरों में रहते हैं, पर्वतों की गुफाओं में रहते हैं, मतलब इतने पिछड़े हुए हैं, उनके साथ भाइयों की तरह 14 वर्ष बिताए। और हनुमान के विषय में पहली उक्ति उन्होंने जो लक्ष्मण से कही थी कि इसकी भाषा पर विचार करो, इसकी संस्कृत कितनी परिनिष्ठित है, ये लगता है कि पढ़ के आया है, यानी फॉरेन यूनिवर्सिटी की डिग्री थी उनके पास। तो उस रूप में मुझे लगता है कि मैं कम्युनिस्ट, क्या उससे भी कोई और बड़ा शब्द आप कहना चाहें कहें, मुझे वो रचना लगती है कि मानवीयता लिए हुए, समानता लिए हुए, एक तरह से जो कुछ तब लिखा था वही आज भी लिखूंगा। कई लोगों ने उस समय मुझ पर ये एक तरफ आरोप लगाया कि ये धार्मिक कथाएं हैं, एक दूसरी तरफ से ये आरोप लगा कम्युनिस्ट रामायण है। अब जो आप समझना चाहें समझें, मुझे लगता है कि मानवता के आधार पर अगर आप किसी रचना को देखते हैं तो समता को आप त्याग नहीं सकते, न्याय को आप त्याग नहीं सकते, किसी की पीड़ा पर आप जश्न नहीं मना सकते। इसलिए अगर मैं कम्युनिस्ट होता भी, भगवान ने बड़ा अच्छा किया कि नहीं बनाया, क्योंकि जो युवावस्था में हर आदमी कम्युनिस्ट होता है और वृद्धावस्था में हर आदमी उस पर रोता है, पछताता है, तो मैं यही लिखता जो लिखा है। इसमें मुझे नहीं लगता कि मैं कोई परिवर्तन करता या करना चाहता हूँ, नहीं। हिंदी में दो बड़ी टीकाएं हैं महाभारत को लेकर के, बड़े आख्यान रचे गए, वासुदेव शरण अग्रवाल की भारत सावित्री और बाल गंगाधर तिलक की गीता रहस्य। क्या महासमर के समस्त खंडों को हम औपन्यासिक रूप में टीका मान सकते हैं? आप उपन्यास मानते हैं जी, तो औपन्यासिक रूप में आप उसको टीका मानिए, भाष्य मानिए, व्याख्या मानिए, जो मर्जी मानिए, लेकिन उपन्यास वो है। बहुत ही खूबसूरत। कुछ छोटे छोटे सवाल। राम को आप मिथक मानते हैं कि यथार्थ? मेरी बुद्धि ये मानती है, मेरा मन ये मानता है कि वो एक ऐतिहासिक कथा है, यानी राम ऐतिहासिक हैं। अब जन्मभूमि को लेकर के तो बहुत झगड़ा है, उसमें नहीं जाता, लेकिन जो राम सेतु है, जिस समय विवेकानंद 150 वर्ष पहले वहाँ गए हैं, तो उस रियासत का नाम तमिलनाडु ना होकर, मतलब तमिलनाडु तो पूरा है, वो रामनाड कहलाता था, उसका नाम रामनाड था, और वहाँ के जो राजा थे उनका नाम भास्कर सेतुपति था। भास्कर नाम है, सेतुपति उपाधि है, सेतु नहीं था तो सेतुपति कहाँ से आ गया? कितनी पीढ़ियाँ हो गई हैं, आप ये सोचिए। अगर मद्रास रेसिडेंसी के जो पेपर्स अंग्रेज़ों के समय में थे उनको आप देखें तो उसमें बाकायदा ये है कि 16वीं शताब्दी में बैलगाड़ी से आप श्रीलंका तक जाते थे, वो पुल इतना ज़्यादा स्थायी था। तो पुल भी है, रामेश्वरम भी है, सेतुपति भी है, अयोध्या पर आप झगड़ा कर लीजिए, इन सब चीज़ों पर कैसे झगड़ा करेंगे? और आज नासा वालों ने आपको पूरा नक्शा, उसका चित्र निकाल के दे दिया, वैज्ञानिकों ने कहा कि वो जो बालू है
वो जितनी पुरानी है, अब संख्याएं मुझे याद नहीं रहती हैं, आप मुझे या मेरे बुढ़ापे को माफ़ करेंगे, और नहीं करेंगे तो क्या कर लेंगे। तो वो जो बालू है वहाँ की, समुद्र की, वो जितनी पुरानी है, ये जो पत्थर जो एक तरह से सेतु का रूप दिया गया जिनके माध्यम से, वो उससे अधिक पुराने हैं। इसका मतलब ये है कि वो सेतु बनाने के लिए कहीं और से ला करके वहाँ रखे गए। ये वैज्ञानिक का आज का कह रहा है आपका, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि कोई उपन्यासकार या कथाकार या काल्पनिक बात नहीं है। तो इन सारे प्रमाणों के होते हुए मुझे राम को ऐतिहासिक चरित्र मानने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब हमारी जो पौराणिक गणना है उसके हिसाब से वो इतना लंबा समय बीत चुका, त्रेता, द्वापर, कलयुग, अब ये शायद किसी ने, मैंने कहीं पढ़ा कि ये छठा कलयुग है इसका, एनीवे, तो उस रूप में अगर उनमें परिवर्तन आते गए, और मज़े की बात यह है कि लोग बदलते तो इस तरह से हैं ना, कि अब जैसे एक उदाहरण रामकथा में से लें और मैं कहूँ कि आपसे पूछूँ कि जनक ने ये जानते हुए कि धनुष को, अजगर को उठाना या परिचालित करना इतना कठिन है कि कोई नहीं कर पाएगा तो सीता कुंवारी रह जाएगी, ये खतरा क्यों मोला, तो उसका उत्तर लोग देते हैं कि सीता एक रोज झाड़ू पोछा कर रही थी तो उसने उस धनुष को यहाँ से उठाया और वहाँ रख दिया, और उसके बाद फिर वापस वहाँ रख दिया। मैं पूछता हूँ कि राजा या सम्राट सीरत ध्वज जनक, जिसने सैकड़ों की संख्या में दासियाँ सीता को दहेज में दी, उसके घर में सीता झाड़ू पोछा करती थी? मतलब ज़रा सोचने की बात है कि इस तरह की बातें बनाने, ये बड़े सरल किस्म के समाधान दिए गए हैं, बुद्धि को एक तरफ रख के, या बुद्धि थी ही नहीं इसलिए इस तरह के समाधान दिए गए। इन कारणों से वो कथा बदलती रही, उसके चरित्र बदलते रहे, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप जो जिनको बिल्कुल ऐतिहासिक मानते हैं उन पर भी लिखे हुए उपन्यास को या आप देखें तो आप पाएंगे कि उनमें परिवर्तन लेखक के व्यक्तित्व और धारणाओं के अनुसार होता रहता है। इस रेंज में भी हो गया परिवर्तन, और बहुत सारी चीज़ें आज हमको उनमें मान्य नहीं हैं, क्या जोड़ा गया, क्या काटा गया, क्या बहुत सारे सब तड़प करके कि सीता का त्याग क्यों किया राम ने। अब मूल जो वाल्मीकि रामायण है उसमें तो वो प्रक्षिप्त है, तुलसी ने उसको लिया ही नहीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिसने अहल्या के चरण छुए, जिसको सब छोड़ करके चले गए थे वाल्मीकि, उनको शिलावत कहते हैं, शिला नहीं कहते, शिलावत हो गई थी, पत्थर आ गई थी। राम ने जिसका समाज का कोई आदमी उसके घर जाके पानी नहीं पीना चाहता, उस इतना त्याग कर दिया आपने, राम ने उस समाज को चुनौती देते हुए वहाँ जाके उस अहल्या के चरण छुए। तुलसी कहते हैं कि उन्होंने चरण लगाया क्योंकि वो अवतार थे, वाल्मीकि कहते हैं मनुष्य थे इसलिए चरण छुए और समाज की ओर से क्षमा मांगी। तो अगर इतना परिवर्तन हो सकता है वाल्मीकि और तुलसी में, तो साहित्य इतिहास ठीक वैसा ही रह नहीं जाता, समय बहुत कुछ परिवर्तित करता है। आपको अपने परिवार में चार पीढ़ी पहले का इतिहास नहीं मालूम होगा। बहुत ठीक कहा सर। एक आखिरी सवाल करने के बाद हम अपने दर्शकों और श्रोताओं के बीच जाएंगे। हिंदी के एक बड़े कवि, वरिष्ठ कवि कुंवर नारायण जी ने मुझसे एक बार बात कही थी कि महाकाव्य लिखने के लिए, रामायण और महाभारत जैसे महाकाव्य लिखने के लिए, एक महाकाव्यात्मक जीवन जीना जरूरी है। क्या आज के बदलते हुए समय में, जब हर समय परिस्थितियाँ बदल रही हैं, जब हमारा जो एक वो है, मतलब ध्येय है या कुछ देखने का एक जो बहुत कम हो गया है समय, हमारे अंदर पेशेंस नहीं रहा है, कोई महाकाव्य रामायण या महाभारत जैसा आज लिख सकता है आज के यथार्थ पर? देखिए, ये बहुत सारी बातें हैं। जैसे आपने कहा कि हम में धैर्य नहीं रह गया है, तो ये व्यक्ति की बात है, ये सामान्य, इसको सामान्य रूप से सब पर लागू मत कीजिए। अगर मैंने रामकथा 8 वर्षों में लिखी, महासमर 12 वर्षों में लिखा,
और तोड़ो कारा तोड़ो को 18 वर्ष हो गए, अभी वो पूरा नहीं हुआ, तो मुझ में धैर्य है कि नहीं है? कुंवर नारायण तो आत्मजयी थे, मैं आत्मजयी नहीं हूँ, उसके बावजूद मुझे लगता है कि ये काम कर सकते हैं। उन्होंने जो कहा वो ठीक कहा, मैं उसका विरोधी नहीं हूँ और ना ही मुझे उसमें कोई किसी तरह का कोई आपत्ति करने का कारण है। आप, मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप जी करके लिखते हैं, मेरा अनुभव ये है कि लिखते लिखते भी आप जीते हैं। जब आप पढ़ते हैं तो आप पर प्रभाव पड़ता है, लेकिन लिखते हैं तो उससे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि आप उसको जी रहे हैं, आप दिन रात उस मंथन कर रहे हैं। आप ये कहिए कि उन पात्रों के बीच में जी रहे हैं, उनको देखते हैं, उनका अनुभव करने का प्रयत्न करते हैं, उनसे चर्चा करते हैं, उनसे पूछते हैं। लोग जब पूछते हैं कि भाई ये इस जगह पर इस चरित्र ने कैसे कहा, आपको क्या मालूम है? भाई मुझे क्या मालूम है, उस समय थोड़ी था, लेकिन मेरे सृजनात्मक मन ने उसको उसी रूप में जिया और उसी रूप में। इसलिए मैं ये पाता हूँ कि इन ग्रंथों को लिखने के बाद मैं बाहर से कितना बदला मुझे नहीं मालूम, बाहर से तो बूढ़ा ही हुआ, भीतर से बदला, भीतर से परिवर्तन हुआ। मेरे सबसे बड़े भाई मुझसे लगभग 9 वर्ष बड़े हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि तुमने राम पर लिखा, कृष्ण पर लिखा, विवेकानंद पर लिखा, क्या मिला? अब ये जो मिला है ना, ये सवाल बड़ा विचित्र है कि क्या मिला, यानी अरुण जी बतलाएंगे कि क्या मिला, यानी रॉयल्टी कितनी मिली अगर पैसे की बात है तो। लेकिन मैंने उनसे कहा कि मुझे नहीं मालूम कि आपके प्रश्न का ठीक ठीक उत्तर क्या है, लेकिन मैंने ये पाया कि मैं वो व्यक्ति हूँ जो घर में आरती होती थी और ये पंक्ति आती थी, मैं मूरख खल कामी, तो मैं चुप हो जाता था कि तुम हो गए मूरख, तुम हो गए खल और तुम हो गए कामी, मैं नहीं हूँ। लेकिन इन लोगों के, इन चरित्रों के बीच में रह करके मैंने अपने उन दोषों को, अपनी उन कमियों को, मैंने पाया ये तो मेरा अहंकार है, तो मुझे अपनी कमियां मालूम हुई, ये पाया मैंने। तो बोले इसका लाभ क्या है, पहले तो तुम अपने आप को अच्छा आदमी समझते थे, अब दुष्ट समझोगे। मैंने कहा इसका लाभ ये है कि जब तक आपको अपनी कमी का पता नहीं है, आप उसको दूर भी नहीं कर सकते। अपने दोष मालूम नहीं हो तो दूर किसको करेंगे, इसलिए पहले अपने दोष खोजेंगे, फिर उनको दूर करेंगे, तो मुझे वही मिला है। बहुत आभार सर। पिछले 60 वर्षों से अपने सक्रिय लेखन से रचनात्मक बने हुए नरेंद्र कोहली जी का अभी हाल ही में उपन्यास आया है सागर मंथन, और आपसे हम सवाल लें, मैं खुद चाहूँगा कि रचनाकार अपने नई कृति के बारे में, अपनी नई औलाद के बारे में कुछ बात करें। देखिए इसका नाम है सागर मंथन, इसलिए नाम से लगता है कि ये पौराणिक लेखक जो है पौराणिक उपन्यास होगा, लेकिन ये इसके फ्लैप पर लिख दिया है कि नाम चाहे पौराणिक हो, उपन्यास पौराणिक नहीं है। उपन्यास बिल्कुल समकालीन है। इसका जो, जिसको मैं कहूँ कि संक्षेप में, कि भारत और अमेरिका की भूमि इसकी आधार भूमि है, जहाँ अमेरिका में विशेष रूप से सारे महादेशों के लोगों को इकट्ठा किया गया या इकट्ठे हो गए, और वो अपने देश से प्यार करते भी हैं और उससे नाराज़ भी रहते हैं। जितने भारतीय परिवारों में जाइए वो भारत को गालियाँ देते हैं। 50 साल हो गए देश छोड़े हुए, लेकिन वो समझते हैं देश वही का वही है, उनको इस देश से प्यार नहीं है। लेकिन फिर मेरा छोटा भाई, मैं आपको सीधे सीधे बतलाऊं, मेरा छोटा भाई न्यूयॉर्क में है, वो आया, बेटा भी मेरा सिएटल में है, पर न्यूयॉर्क वाला मेरा जो छोटा भाई है, उसने आके मुझसे कहा इस देश से हमारा तो संबंध टूट चुका, हमने भाषा छोड़ दी है, बस धर्म नहीं छोड़ा है, बाकी देश से हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमारी तो हड्डियाँ भी यहाँ नहीं आएंगी कि गंगा में प्रवाहित हो सकें, हमने तो देह दान कर दिया है, वहीं का वहीं कॉलेजों में समाप्त हो जाएगा, हमको क्या लेना देना इस देश से।
मैंने कहा बिल्कुल ठीक कहते हो, और मैं बड़ी खुशी है मुझे इस बात की कि तुम कहो कि हमने इस देश को छोड़ दिया, वहाँ की सिटीजनशिप ले ली। लेकिन इतनी राय रत्ती बात तो तुम इस देश की छोड़ते नहीं, रोज़ पूछते हो कि मोदी ये क्यों करता है, फलाना ये क्यों करता है, बोला वो क्यों करता है, तुमसे कुछ छूटता है? क्यों हमारी फिल्में देखते हो, क्यों हमारे अखबार पढ़ते हो, क्यों हमारी राजनीति की बात करते हो? छोड़ दो ना यार एक बार। तो उनसे छोड़ा भी नहीं जाता और उनसे पकड़ा भी नहीं जाता। इसी तरह से वहाँ अब गोरे और काले का जो भेद है, बाकी लोगों का जो है, तो जहाँ से नाम मैंने उठाया है अंत में बिल्कुल, कि वो सारी कथा देते हुए समकालीन एक यहूदी सज्जन ये कहते हैं, उन्होंने कहा था कि अमेरिका एक ऐसी भट्टी है जिसमें जो मेटल ला करके डाल दो सबको गला करके एक बना देगी। मैं भारतीय हूँ, मेरे मन में भट्टी नहीं आई, मेरे मन में सागर मंथन आया। ये दिखा दीजिए कि सागर है जो मथा जा रहा है और उसमें से अमृत निकलेगा, विष निकलेगा, क्या निकलेगा अभी हम नहीं जानते हैं। ये भी हो सकता है, मतलब मेरी कल्पना ये कहती है, ये भी हो सकता है कि उनमें परस्पर द्वेष इतना बढ़े कि एक दूसरे को मार डालें। आखिर अंग्रेज़ भी तो आए थे, तो उन्होंने जिनको वो रेड इंडियंस कहते थे उन सबको मार डाला था। तो अगर गोरे और काले में झगड़ा और वो मार डालें, और ये भी हो सकता है कि उनमें परस्पर इतने शादी विवाह रिश्ते ये वो सब कुछ हो रहा है, हो सकता है कि वो एक राष्ट्र बन जाए। इसलिए मैं उसका कोई निष्कर्ष नहीं देता, केवल ये है कि मंथन चल रहा है, निकलेगा क्या क्या ये हम, यह हमारी अगली पीढ़ी देखेगी। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपसे निवेदन है कि श्री नरेंद्र कोहली जी से अपने सवाल करें। किसी भी तरह की सूचना देना है या कोई बात कहनी है तो वो जब उतरेंगे तो आप उनसे बात कर सकते हैं। अपना नाम बताएं और प्रश्न पूछें। पीछे श्री अनंत विजय जी हाथ उठा रहे हैं, उनको माइक दें। हमारे पास कुल 12 मिनट का समय है, तो सिर्फ सवाल पूछें और आप संक्षिप्त में सबके जवाब दें। ये समय मान जो है 12 मिनट का दिखा रहा है। जी प्रणाम, अनंत विजय बोल रहा हूँ। अभी आपने अपने नए उपन्यास के बारे में बोलते हुए कहा कि ये समकालीन है। मुझे लगता है कि साहित्य में समकालीन कुछ नहीं होता, और आप जब मुझसे बातचीत कर रहे थे पिछले के पिछले साल तब भी आपने ये बात कही थी। क्या आपको लगता नहीं है कि इस उपन्यास को आपको आधुनिक मानना चाहिए? अब आधुनिक कहिए, समकालीन कहिए, समसामयिक कहिए, अर्थ तो आप समझते ही हैं, खुद समझदार हैं। मुझसे गलत शब्द निकल गया तो उसको एक तरफ कर दीजिए और उसका अर्थ समझ लीजिए। आप ठीक कह रहे हैं, इसको आना था असल में शाम को, ये सुबह आ गए गड़बड़ करने। ये आप सज्जन मांग रहे थे जी। नरेंद्र जी नमस्कार, मैं श्रीकांत। महाभारत महासमर के 8वें खंड में आपने कर्ण को चित्रित किया है। जितने भी मनुष्य हैं सबका विचार और आपके समकालीन लेखकों का विचार ये था कि कर्ण का एक चरित्र बहुत उदात्त है, आपने उसे अतिशय मलिन रूप में प्रस्तुत किया है। ऐसी क्या मजबूरी थी आपकी कि आपने कर्ण को उसके मलिन रूप में ही चरित्र? कर्ण विलेन क्यों है? कर्ण विलेन क्यों है? ये मेरी मजबूरी नहीं थी साहब, मैंने मूल महाभारत पढ़ा है और उसको समझने की कोशिश की है। और मैं ये कहता हूँ कि मैं जिस कर्ण का चित्रण कर रहा हूँ वो मूल महाभारत का कर्ण है। चांडाल चौकड़ी जो चार आदमी वहाँ हैं, दुर्योधन, दुशासन, शकुनी और कर्ण, हर दुष्ट कर्म में सबसे आगे कर्ण है। द्रौपदी को निर्वस्त्र करने का आदेश कर्ण ने दिया था। पांडव जब वन में थे उनको जाकर के वहाँ अपना वैभव दिखा के चिढ़ाने का, उनको दुखी करने का परामर्श कर्ण का था। कुंती को जो कुछ कर्ण ने कहा, कुंती की पीड़ा उसने नहीं समझी। माँ वो अपने आप को इतना महान समझता क्यों था भाई? क्या बात थी? आखिर वो भी सूत के घर पला, पर राजसूत के घर पला, धृतराष्ट्र के घर में पला। हर चीज़ में ये, अगर उसको कहा गया कि भाई बड़ा बहुत बड़ा महान मित्र था,
मैं अगर मुझसे पूछिए तो मैं कहूँगा कि भागल जो अंगराज है भागलपुर, वो तो जरासंध की का राज्य था। किसने दे दिया इसको और कैसे दे दिया? वहीं पर बैठे बैठे मैं आपको यहाँ कहूँ कि आइए मैं आपको अमेरिका का शासन देता हूँ, तो आप अमेरिका के राजा हो जाएंगे? बेकार की बात है बिल्कुल। कभी गया वो वहाँ पे? उसके अगर मैं बारीकी में जाऊँ, आप पढ़िए, मैं कहता हूँ मूल महाभारत पढ़ करके कर्ण के चरित्र को समझने का प्रयत्न करें, तो आप भी उसी निष्कर्ष पर आएंगे जिस पर मैं पहुँचा हूँ। उसको महान बनाने का कोई कारण नहीं है। जी सर। नरेंद्र जी, आपने महासमर 8 भागों में लिखा और कई बार आपने उसको दोबारा पढ़ा होगा, देखा होगा, क्या कभी आपको ऐसा लगा कि इस पांडव कथा में कुछ रह गया जो मैं नहीं लिख पाया, या किसी चरित्र के साथ अन्याय हुआ और उसे मुझे दोबारा देखना पड़े या दोबारा लिखना पड़े? कुछ रह गया तो मुझे लगता है कि ऐसी संसार में कौन सी चीज़ है जो संपूर्ण है? सब में कुछ ना कुछ रह गया, मनुष्य में भी और देश में भी, राज्य में भी, साहित्य में भी, सब में कुछ ना कुछ छूटा है। अब अगर मैं इसी में लगा रहा हूँ कि मैं इसी को सुधारता रहूँगा, तो जन्म से मृत्यु तक एक ही उपन्यास लिखता। मैंने मेरे भीतर लिखने की जो लोग मुझे, मैंने अभी आपको बताया कि मेरा भाई भी अमेरिका में है और मेरा बेटा भी अमेरिका में है, मुझे लोग ये सलाह देते रहते हैं, भारत में परामर्श निःशुल्क मिलता है, वो ये है कि यहाँ बैठा क्या कर रहा है, यहाँ सड़ रहा है, जा अमेरिका में, वहाँ पर तुझे ये मिलेगा, वो मिलेगा, वो मिलेगा, बहुत कुछ मिलेगा, सामग्री मिलेगी लिखने की। तो मैं उनको कहता हूँ कि लिखने की जो सामग्री है सब यहाँ है, मेरे भीतर है। क्या बात है, क्या बात है। मुझे उस सामग्री को बाहर के आक्रमणों से बचाना है, इसलिए मैं नहीं, ये जो यात्रा वृत्तांत हैं वो सब मैं नहीं लिखता हूँ। इसलिए मैं अमेरिका जाना या कहीं भी जाना, वैसे घूमने में कोई बुराई नहीं है, सैर कर दुनिया के गाफिल जिंदगानी फिर कहाँ, जिंदगानी भी रही तो नौजवानी फिर कहाँ, मेरी तो नौजवानी रही नहीं, इसलिए मैं अब जाना नहीं चाहता। खैर, तो उस रूप में मैंने उनको छपने के बाद दोबारा नहीं पढ़ा, लिखते हुए 2 ड्राफ्ट 3 ड्राफ्ट जो करने थे वो किए, लेकिन छपने के बाद अगर मैं उसको पढ़ूं तो सिवाय इसके कि प्रूफ रीडिंग करूं और उसमें से गलतियां निकाल के प्रकाशक से लड़ूं, और कुछ नहीं हो सकता। इसलिए मैंने वाणी त्रिपाठी जी। प्रणाम नरेन जी, वाणी त्रिपाठी टिक्कू। नरेन जी, आपने समकालीन साहित्य की बात की और आपने अभी कहा कि आपका जो ये नया जो नई किताब है ये सामयिक है, आधुनिक है, समकालीन है। एक बहस होती है साहित्य उत्सवों में युवाओं को लेकर आजकल, कि युवा पुराणों को और पौराणिक कथाओं पर बहुत ज़्यादा पढ़ते नहीं हैं, उनका कोई केंद्र बिंदु नहीं बनता है, और एक सरलीकरण हो रहा है जैसे पुराण और पौराणिक कथाओं का। क्या सचमुच ये वांछनीय है साहित्यिक दृष्टि से भी या कलात्मक दृष्टि से? और अगर ये सरलीकरण है तो कहीं ये सत्यानाश तो नहीं हो रहा है हमारे उस पौराणिक साहित्य का जिसको लेकर इस वक्त बहुत एक बहस और चर्चा जगह जगह पर सुनाई देती है? धन्यवाद। यदि ये कहा जाए कि युवा नहीं पढ़ता, कोई दोष नहीं है। मुझे कहा गया कि आपने ये नहीं पढ़ा, वो नहीं पढ़ा, दुनिया में सब कुछ सारी भाषाओं में जो कुछ लिखा जा रहा है कोई नहीं पढ़ सकता, तो जो अपनी पसंद है उसी से पढ़ेगा। अगर युवा को नहीं पसंद आ रहा, युवा मतलब एक व्यक्ति, सारी युवा पीढ़ी नहीं, क्योंकि उसी में लिखने वाले भी हैं, उसी में पढ़ने वाले भी हैं। बाकी जो सरलीकरण है, मैं उसके बहुत विरुद्ध हूँ। अपने आप को दुनिया में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान मानना, और मेरे पास किसी ने एक छोटा काव्य भेजा राम सीता को लेकर के, जिसमें कि राम को सीता उस ढंग से धोती हैं जैसे कोई धोबन कपड़े धो रही हो। क्या है, जितनी गालियाँ दे सकती है आज की कोई दुष्ट नारी, सारी नहीं, दुष्ट नारी जो इस बात पे तुली है कि आज इस पार या उस पार, उतनी गालियाँ उसने दी।
उसके पति आए उस पुस्तक को लेके मेरे घर कि आप के घर हम तब आए थे, आप खाना खाया था, ये था वो था, अयोध्या के रहने वाले हैं, मेरी पत्नी ने ये काव्य लिखा है, मैं चाहता हूँ कि आप इसको पढ़ें, इस पर टिप्पणी करें और हम इसका विमोचन करेंगे अयोध्या में, आप वहाँ मुख्य अतिथि के रूप में आए। मैंने वो पता नहीं जाने किस मूर्खता में पढ़ गया, मैं आमतौर पे होता है चार पृष्ठ पढ़े और फेंक दी, उसको पढ़ गया और एक पोस्टकार्ड में कुछ पंक्तियाँ लिखीं कि भगवान ने जो थोड़ी सी प्रतिभा दी है उसका भी सत्यानाश मत करो। अंतिम सवाल, क्योंकि हमारे पास समय कम है, हाँ जी, एक और, एक फिर सुधर ले लीजिएगा जी। क्या आपको लगता है कि अगर देवव्रत ने भीष्म प्रतिज्ञा नहीं की होती तो महाभारत का स्वरूप कुछ और होता, क्योंकि कई जगह ऐसा लगा कि उन्होंने प्रतिज्ञा को धर्म से भी बढ़कर माना, मतलब धर्म विरुद्ध भी कई बार आचरण किया उन्होंने, इस बारे में कुछ कहना? सवाल वहाँ सुंदरम शांडिल्य बैठे जी, आप सर दो मिनट। मैं काफ़ी हद तक आपसे सहमत हूँ, मुझे लगता है कि जो महाभारत की कथा में जो अंत में गड़बड़ हुई उसका आरंभ भीष्म से ही है। अरे शांतनु को विवाह करने की क्या जरूरत थी, भीष्म का विवाह करते, वो भी तो युवा थे और उनसे भी जो वंश चलता वो उन्हीं का वंश चलता, तो वो तो शांतनु की कामुकता थी, उन्होंने गंगा से कभी कुछ नहीं पूछा क्योंकि वो कामुक थे। उन्होंने सत्यवती को देखा तो पागल हो गए, कुछ नहीं, जो कुछ उसके पिता ने कहा सब स्वीकार किया। अब असल में हम आज के युग के व्यक्ति हैं, इसलिए पिता के प्रति इतना मोह के वो जो गलत सलत कहें वो सब कुछ स्वीकार किया जाए हमको पसंद नहीं आता। तो भीष्म ने जो कुछ जो प्रतिज्ञा ले ली, अगर वो न लेते तो स्थितियां इससे कहीं बेहतर होती। अंतिम सवाल और बहुत सूक्ष्म, जल्दी से कर लें जी। मेरा सवाल सर आपसे ये है कि भारतीय वाङ्मय में रामकथा के बहुत सारे वर्जन्स देखने को मिलते हैं, वो रामायण वाल्मीकि का हो या रामचरितमानस तुलसीदास का हो, मेरा जानना है कि नरेंद्र कोहली के राम राम की उन छवियों से कैसे अलग हैं या उन्हें हम कैसे परिभाषित करेंगे? बहुत सारे शोध छात्र आते हैं कि आपके इस उपन्यास में मौलिकता कितनी है, मेरा उत्तर होता है शोध आप कर रहे हैं, मैं नहीं कर रहा। आप ये कह रहे हैं कि मेरा कैसे अलग है, तो मैं कहूँगा उपन्यास पढ़िए, पढ़ करके देखिए कि कितना अलग है। वाल्मीकि को भी पढ़िए, तुलसी को भी पढ़िए, मुझे भी पढ़िए, बाकी लोगों को भी पढ़िए, पर निर्णय आप लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, आभार सर। 100 किताबों से ज़्यादा लिखने वाले, पिछले 50 सालों से रचनात्मक रूप से सक्रिय हमारे आधुनिक वेद व्यास श्री नरेंद्र कोहली जी को बहुत बहुत धन्यवाद। And once again, a big round of applause for Yatindra Mishra and Narendra Kohli. What a beautiful session. Itta maza aaya har cheez sunne ka. Thank you so very much.